अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हैं आप सब दोस्त। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं एक इंटरेस्टिंग मज़ेदार और न्यू टॉपिक के साथ हाजिर हुआ हूँ जिसका उन्वान है कि सोशलाइजेशन। व्हाट इज़ सोशलाइजेशन। एक माशरे में जब बच्चा पैदा होता है तो वो उसकी सोशलाइजेशन क्या होती है, वो किस तरह लड़का बनता है, वो किस तरह लड़की बनती है। तो नेचर क्या होती है, नर्चर क्या होता है, माशरा हमें किस तरह सिखा रहा होता है। तो ये कंप्लीट चीज़ें हम आज इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। द न्यू बॉर्न हैविंग द कैपेसिटी टू बिकम द मेंबर ऑफ ह्यूमन सोसाइटी। एक बच्चा जब पैदा होता है तो उसकी ये कैपेसिटी होती है कि वो माशरे का पार्ट बन सके। किस तरह, क्यों बन सके? क्योंकि वो उस वक्त एक बिल्कुल वाइट बोर्ड होता है। जब बच्चा पैदा होता है वाइट बोर्ड होता है, उस पर आप जो लिखना चाहें आप लिख दें। उसके बाद द न्यू बॉर्न चाइल्ड कैन नॉट बिकम सोशल बीइंग अनलेस देयर इज अ इंटरेक्शन विद अदर ह्यूमन बींग्स। यानी कि एक बच्चा कभी भी जो है वो सोशल बीइंग या ह्यूमन बीइंग नहीं बन सकता जब तक वो दूसरे ह्यूमन बीइंग के साथ कांटेक्ट ना करे, उनसे इंटरेक्शन ना करे, उनसे मिले नहीं। इंटरेक्शन से रिलेटेड मेरी एक वीडियो अवेलेबल है, आप चाहें तो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कि जब बच्चा पैदा हो जाता है तो बच्चे के पास एक चीज़ जो बाय बर्थ उसे मिल रही होती है वो उसकी होती है नेचर, यानी कि उसकी फिजिकल करेक्टरिस्टिक। ठीक है, ये मैं आपको पढ़ के कंप्लीटली बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। मैं आपको ओवरव्यू देना चाहता हूँ, कंप्लीट समझाना चाहता हूँ एक्चुअली होता क्या है। तो इसलिए बच्चा जब पैदा होता है उसके पास कुछ फिजिकल करेक्टरिस्टिक्स होती हैं। जो फिजिकल करेक्टरिस्टिक जो हैं वो उसकी नेचर के लाती हैं। फिजिकल करेक्टरिस्टिक में कुछ चीज़ें इंक्लूड करते हैं हम कि फिजिकल करेक्टरिस्टिक सिर्फ वो नहीं होती कि जो वो फिजिकली लुक दे रहा होता है, उसकी पर्सनैलिटी वगैरह, ठीक है, उसके ऑर्गन्स वगैरह, वो नहीं होती। फिजिकल करेक्टरिस्टिक्स के अंदर हम बात करते हैं, नेचर के अंदर सॉरी हम बात करते हैं कि जो उसको उसके पेरेंट्स से मिली हैं, जो खसूसियात जो विरासत में मिली हैं खसूसियात, यानी कि उसके इंटेलिजेंस लेवल, उसके पर्सनैलिटी, उसका रंग, कलर, हाइट, ये सब जो है ये उसकी नेचर ही है। लेकिन नेचर उस वक्त तक कारामद नहीं होगी जब तक हम कोई नर्चर यानी कि हम कोई सोशल इंटरेक्शन उसको ना दे दें, वो माशरे के साथ मिले नहीं। यानी कि एक गुब्बारा है, वो उस वक्त तक गुब्बारा खाली ही पड़ा रहेगा, उड़ेगा नहीं जब तक हम उसके अंदर हवा नहीं भरेंगे। तो उसकी जो कैपेसिटी है, कितना वो फूल सकता है, वो उसकी है नेचर। और हमने जितनी हवा भरनी है, जो हवा भरनी है वो है नर्चर। अगर हम खाली हवा भर दें, मुंह से हवा भर दें, तो वो उड़ेगा नहीं, ये है नर्चर। अब नर्चर हम दूसरी भरते हैं, यानी कि कोई हम मीथेन गैस वगैरह, मीथेन गैस आपको डिफिकल्ट लग रहा होगा, यानी कि हम सुई गैस जो घर वाली है वो अगर भर देते हैं तो वो उड़ने लग जाता है। यानी कि उसकी नर्चर हमने ऐसी कर दी कि वो थोड़ी सी उसकी करेक्टरिस्टिक में तब्दीली आ गई। यानी कि नर्चर जो है वो फिजिकल सोशलाइजेशन प्रोसेस है बेसिकली, कि आप इंटरेक्ट कर रहे होते हैं दूसरे बंदों के साथ, ऐसे बंदों के साथ जो आपको सोशलाइज कर रहे होते हैं, आपको कुछ सिखा रहे होते हैं आपके पोटेंशियल के लिहाज से कि आपका पोटेंशियल कितना है। अब दो बच्चे हैं जिनका पोटेंशियल सेम है, दो इंटेलिजेंट बच्चे हैं, लेकिन दोनों का नर्चर जो है हम चेंज कर देते हैं। नर्चर कैसे चेंज करते हैं? यानी कि एक को हम किसी गवर्नमेंट स्कूल में सेंड कर देते हैं और दूसरे बच्चे को हम किसी प्राइवेट स्कूल में सेंड कर देते हैं। तो फॉर द टाइम बीइंग ऐसा बच्चा जो कि गवर्नमेंट स्कूल में गया है, उसकी जो रिजल्ट होगा, उसका रिजल्ट कुछ अरसे के बाद वो थोड़ा सा वीक होने लग जाएगा। वो क्यों वीक होने लग जाएगा? क्योंकि उसका जो नर्चर है, यानी कि मैं ये टिपिकल स्कूल्स की बात कर रहा हूँ जो हमारे यहाँ पे आजकल चल रहे हैं, जैसे कि हमारे गवर्नमेंट स्कूल जो कि तवज्जो नहीं दे रहे होते, आजकल दे रहे होंगे, बहरहाल मैं एक जनरल पर्सपेक्टिव में बात करना चाह रहा हूँ। जितने मर्जी दे लें, लेकिन कभी स्कूल जो है ना वो गवर्नमेंट स्कूल एक प्राइवेट स्कूल को कम्पीट नहीं कर रहा पिछले बहुत अरसे से, यानी कि बोर्ड में कोई पोजीशन नहीं ला रहा। तो ऐसा बच्चा जो कि गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा है उसका रिजल्ट जो है वो लो होगा बनिस्बत ऐसे बच्चे के जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ा है। तो नर्चर जो है वो बेसिकली आपको माहौल प्रोवाइड करना, आपका जो सोशल माहौल है, आप जहाँ पे पल रहे बढ़ रहे हैं, आपको सोशलाइजेशन जहाँ पे हो रही है, बेसिकली वो नर्चर होता है। नेचर जो है, नेचर आपका बाय बर्थ होता है। ठीक है, इसमें नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं
सोशल आइसोलेशन की, यानी कि 3 बच्चों को सोशल आइसोलेट रखा 5 साल के लिए, 6 साल के लिए और 13 साल के लिए। उन्होंने ये डिस्कवर किया कि विदाउट द इंटरेक्शन ऑफ सोशल बीइंग, ह्यूमन बीइंग, तो उनकी जो करैक्टरिस्टिक्स हैं वो बिल्कुल ही चेंज होगी, वो ह्यूमन के लाने के लायक ही नहीं रहे। यानी कि एक लड़की जिसको बिल्कुल आइसोलेट रखा, जिसका नाम है एना, 5 साल के बाद वो डिस्कवर किया कि वो तो बिल्कुल इंसान रही नहीं। यानी कि उसको उठना नहीं आया, बैठना नहीं आया सही, चलना नहीं आया, खाना सही नहीं आया, क्योंकि उसने किसी को देखा नहीं। यानी कि उसके पास पोटेंशियल तो था बाय बर्थ, बट उसकी नर्चरिंग जो हुई है वो हुई नहीं, वो ज़ीरो थी नर्चरिंग। ये था सोशल आइसोलेशन। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रोविजन ऑफ लर्निंग सिचुएशन। प्रोविजन ऑफ लर्निंग सिचुएशन का मतलब है कि एक बच्चा जिसके पास नेचर है, पोटेंशियल है जिसके पास, लेकिन उसकी नर्चरिंग कैसे होती है, वो किस तरह सीख रहा होता है माशरे से। माशरे से सीखने के लिए उसे माहौल की ज़रूरत होती है, माहौल के लिए यानी कि लोगों से इंटरेक्शन की ज़रूरत होती है। तो वो उसकी लर्निंग सिचुएशन यही होगी कि एक लड़का जो पैदा हुआ है वो अपने वालिद साहब को देखकर सीख रहा होता है कि उसका वालिद साहब किस तरह चल रहा है, किस तरह बैठ रहा है, क्या खा रहा है, कैसे खा रहा है, किस तरह बोल रहा है, बोलने की कोशिश कर रहा है, या फिर किस सिचुएशन में किस तरह जो है वो रिएक्ट कर रहा है। और एक लड़की जो है वो बच्ची यानी कि जो पैदा हुई है वो अपनी वालदा को देखकर वो सीख रही होती है कि उसकी वालदा किस तरह कुकिंग कर रही है, उसकी वालदा किस तरह बोल रही है, किस तरह खा रही है और किस सिचुएशन में किस तरह रिएक्ट कर रही है। दोनों के सिचुएशन में रिएक्शन जो है वो मुख्तलिफ होता है। तो इस तरह वो बच्ची जो है वो सोशलाइजेशन के ज़रिए यानी कि अपनी वालदा की नर्चरिंग के ज़रिए वो सीखती है कि मैं लड़की हूँ, और वो सीख के अपनी एक कंप्लीट प्रोसेस के ज़रिए सोशलाइजेशन करवा लेती है। मेन चीज़ सोशलाइजेशन इंसान का सीखना ही है उसके पोटेंशियल के लिहाज से। ठीक है, इसको कंक्लूड करते हैं। इसमें यही है कि इंसान के पोटेंशियल के लिहाज से इंसान जो सीख रहा होता है, यानी कि नेचर प्रोवाइड्स द पोटेंशियल विच डेवलप थ्रू नर्चर। ठीक है, विच आर डेवलप्ड थ्रू नर्चर, और उसके बाद द होल प्रोसेस इज कॉल्ड द सोशलाइजेशन। तो ये था कंप्लीट सोशलाइजेशन। मोर इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पे प्लीज़ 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 क्लिक कीजिएगा ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। अल्लाह हाफिज़।